इस वीडियो में हम बात करेंगे उन तरीकों के बारे में टू डील विद कॉफ एंड कोल्ड। सबसे पहले है कि पिए फ्लूइड्स, ड्रिंकिंग वाटर, जूस और वार्म ब्रॉथ जो है वो हेल्प करता है विद कंजेशन एंड डिहाइड्रेशन। दूसरा है हनी। हनी हेल्प करता है विद कॉफ्स इन चिल्ड्रन ओवर 1 ईयर ओल्ड और आप मिक्स कर सकते हैं टीस्पून ऑफ हनी इनटू वार्म वाटर। तीसरा है यूज करें एक ह्यूमिडिफायर। अ कूल मिस्ट ह्यूमिडिफायर जो है वो हेल्प करता है विद कंजेशन एंड कॉफिंग। गार्गलिंग विद वार्म सॉल्ट वाटर जो है वो हेल्प करता है विद अ सोर थ्रोट। एल्डरबेरी एक्सट्रैक्ट जो होता है इट मे हेल्प योर कॉफ गो अवे फास्टर। क्या कहना आपका इसके बारे में, हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं।